देख सकते हो यहाँ से सांप निकलता था, आप देख सकते हो। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों हमारे घर की ये पीछे का भाग आपको दिखाती हूँ, जहाँ बहुत सारे सांप निकलते हैं जब बारिश होती है। आइए मैं आपको बताती हूँ। देख सकते हो यहाँ से सांप निकलता था, आप देख सकते हो। यहाँ से ऊपर होके इस घर में जाता था और इस घर में से इस घर में आता था, यहाँ पे आता था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ईंटें वगैरह सब कुछ पड़ा है और मुश्किल हो जाता है यार यहाँ पे रहने का। पूरा नदी का किनारा है, आप देख सकते हो, पूरा नदी है यहाँ पे। तो दोस्तों आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करें।